मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी आने वाली नई वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल घर का स्वाद में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं आलू और ब्रेड के कटलेट। इन्हें बनाना बहुत ही इजी है और इसे हम फटाफट कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 4 ब्रेड के स्लाइस, 2 उबले हुए आलू, 1/4 चम्मच अदरक का पेस्ट, 1/4 चम्मच लहसुन का पेस्ट, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, आधा चम्मच जीरा, 1 चम्मच चिली फ्लेक्स, 1 चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, 1 चम्मच अमचूर पाउडर, 1/4 चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और नमक स्वाद के अनुसार। सबसे पहले हम ब्रेड के स्लाइस को तोड़कर मिक्सर जार में डालकर इनको पीस लेंगे। ब्रेड को पीसकर हमने इस तरह तैयार कर लिया है। अब हम ये 2 उबले हुए आलू को कद्दूकस कर लेंगे। आलू को हमने इस तरह कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे ब्रेड जो हमने पीस कर तैयार करी थी। थोड़ी सी ब्रेड को हम बचा लेंगे जिसे हम बाद में यूज करेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे आधी चम्मच जीरा, 1 चम्मच चिली फ्लेक्स, 1 छोटी चम्मच नमक, 1 छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, 1 छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, 1/4 चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट, बारीक कटी हरी मिर्च और थोड़ा धनिया पत्ता डालकर हम सारी चीजों को मिलाते हुए इसका डो बनाकर तैयार कर लेंगे। ये डो हमने इस तरह तैयार कर लिया है। अब इसे हम एक बाउल में रख देंगे और इसी प्लेट पर हम थोड़ा सा तेल लगाकर चिकना करेंगे। अब हम आलू का ये डो लेकर हाथों से प्रेस करते हुए इस तरह फैलाकर सेट करेंगे। और फिर हम एक कटर की हेल्प से इसके इस तरह कटलेट कट कर लेंगे। आप शेप कोई भी दे सकते हैं और इसके बचे हुए एक्स्ट्रा पार्ट को हम अलग हटा देंगे। ये हमने कटलेट इस तरह कट कर लिए हैं। अब हम इन्हें हल्के हाथों से निकालकर दूसरी प्लेट में रख देंगे और बाकी बचे डो के भी इसी प्रोसेस से हम कटलेट बना लेंगे।
ये हमने सारे कटलेट बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हम इन कटलेट्स को लेकर बची हुई ब्रेड क्रम्ब से इस तरह कोट कर देंगे। ऐसा करने से कटलेट बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। ये हमने सभी कटलेट्स को ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लिया है। अब हम इन्हें सेक लेते हैं। अब सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और पैन में थोड़ा सा तेल डालकर पैन को चिकना कर देंगे और गर्म होने देंगे। पैन गर्म होने के बाद हम कटलेट्स को पैन में रख देंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें हम सिकने देंगे। अब ये हल्के नीचे से सिक चुके हैं। अब इन्हें हम पलट देंगे और ऐसे ही उलट पलट कर इन्हें हम क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। अब ये अच्छे क्रिस्पी सिक चुके हैं। अब इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे। और बाकी बचे कटलेट को भी हम सेक लेंगे। अब ये सारे कटलेट भी अच्छे सिक चुके हैं। अब इन्हें भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं ये कटलेट हमारे कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं और इसे बनाने में हमने सिर्फ 2 चीजों का यूज किया है और तेल का भी यूज हमने कम किया है। आप इसे कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसे आप चटनी या सॉस के साथ सर्व करें। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।